अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल RM टेक इन्फो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ओप्पो बैंड स्टाइल वॉच जो है उसकी अनबॉक्सिंग और उसकी कनेक्टिंग और उसके फंक्शन के बारे में बताऊंगा। चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। ये ओप्पो का जो है ब्रांड है, स्मार्ट वॉच है बैंड स्टाइल के नाम से। तो ये किस तरह कनेक्ट होती है, इसकी अनबॉक्सिंग है, इसके साथ क्या क्या सामान है, तो इस वीडियो में आपको बताएंगे। अभी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये यहाँ से मैं ओपन कर रहा हूँ इसके बॉक्स को। ये बॉक्स ओपन हो गया। ये हमारे पास यहाँ पे इसके जो है ना वो दो बुक्स हैं। इसका फंक्शन कैसे है ये तमाम इसमें दर्ज है। इसका QR कोड है, इसकी ऐप कहाँ से डाउनलोड होनी है, क्या क्या फंक्शन है वो सब इसमें लिखा है। और उसके अलावा ये देखें, दो बुक ओप्पो बैंड के नाम से ये है स्मार्ट वॉच। ये इसका QR कोड है, यहाँ इसको स्कैन करके आप इसका जो है वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं। और मज़ीद इसके जो फंक्शन हैं वो हार्ट बीट वगैरह आप चेक कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आ गई वॉच इनकी। ये मैं आपको निकाल के दिखा रहा हूँ। और ये इसका हो गया चार्जर, USB चार्जर है। और ये इसका एक अलग से केसिंग है, इसका बैंड है। इसमें अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो इसमें भी फिट हो सकती है। तो ये आप देखें, ये स्मार्ट वॉच हमारे आ गई है। ये इसका जो है वो फंक्शन है, हार्ट बीट। और ये इसका चार्जिंग जो है ना वो चार्जर है, ये ऐसे बैक से फिट होता है। और उसके बाद आप इसकी USB केबल कंप्यूटर या किसी भी चार्जर में प्लग इन कर सकते हैं और ये चार्ज हो जाएगा। तो टच भी इसका बड़ा प्यारा है। ये देखें, इस टाइम जो है ये इसको मैंने वापस निकाल दिया। बड़ी स्टाइलिश जो है वो वॉच है ये। इसमें आप जो है वो अपने हेल्थ के फंक्शन और यहीं से कॉल अटेंड करना, पिक्चर खींचना, ये तमाम फंक्शन इसमें मौजूद हैं। अच्छा जी, मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आप लोगों ने अपने मोबाइल पे आ जाना है। यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करके ओप्पो वॉच आप लिख लें। OH हेल्थ के नाम से भी इनकी ऐप है। तो ओप्पो वॉच जब आप लिखेंगे, ये O हेल्थ के नाम से ये वाली इनकी ऐप है। इसको आप डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर से। तो ये 274 MB का है। जितनी ही आपके पास नेट की स्पीड अच्छी होगी तो उतना जो है ये फास्ट डाउनलोड होगा। तो इसके साथ ये कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये वॉच वर्क करती है। अब ये सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड पे लगा लिया है, 44% हो गया। तो ये डाउनलोड हो जाए उसके बाद आपको बताते हैं कि ये कनेक्ट कैसे होगी और फिर काम कैसे करेगी। ये अभी 50% डाउनलोड हो गई है। जी, 78% डाउनलोड हो गई है सॉफ्टवेयर। ये टाइम लेता है क्योंकि नेट की स्पीड पे डिपेंड करता है कि स्पीड आपके पास क्या आ रही है। ये 90% होगी डाउनलोड। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। अब ये 95% डाउनलोड हो चुका है। क्योंकि मेरे पास असल में नेट स्लो है थोड़ा,
पाकिस्तान में आपको पता है कि नेट के हालात क्या हैं, आए दिन जो है वो नेट बंद होता है। तो ये हमारे पास सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोड हो गया है, अब इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद अभी इसको यहीं से मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ये इंस्टॉल हो गया, अभी इसको ओपन करता हूँ मैं। अब यहाँ से इसके बाद आपने यहाँ से कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है, पाकिस्तान, और इसको कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू करने के बाद ये इसको आपने यहाँ पे एग्री कर लेना है। इसको अलाउ कर देना है और ओके कर देना है। ये तमाम डिटेल वो बता रहा है, अबाउट मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजमेंट क्या क्या वर्क करता है, तो इसको आपने सिर्फ ओके कर लेना है। यहाँ पे अभी ये कनेक्ट नहीं हुई अभी तक, इधर आपने डिवाइस में आ जाना है। अब ये देखिए इसमें तमाम फंक्शन है, हार्ट बीट है, स्लीप है, SpO2 है, तो ये रिकॉर्ड है। इसके बाद आपने डिवाइस में आ जाना है, ये स्टार्टअप में आ जाना है। यहाँ पे आपने जो है अपनी प्रोफाइल सेट कर लेनी है। आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपकी वेट कितना है, आपकी हाइट कितनी है, तो ये आपने बिल्कुल अपने एक्यूरेट सेट कर लेना है, तो ये आपको एक्यूरेट रिज़ल्ट देगी। यहाँ पे ये देखें मैंने इस पे जो है ना वो अभी हाइट 173 सेंटीमीटर कर दिया है और वेट में 85 kg कर देता हूँ। आपने इसको अपने हिसाब से जो है वो सेट कर लेना है। और यहाँ पे उसके बाद आपने ये देखिए ये इसका फंक्शन है, ये तमाम डिटेल यहाँ पे लिखी है, रिसर्च है। उसके बाद ये फिटनेस का है, आप जितनी डेली वॉक करेंगे, जितना कुछ है यहाँ पे शेड्यूल है, वीकली आपका कैलेंडर है। और उसके बाद यहाँ पे आके जो है ना डिवाइस में जब आप आएंगे यहाँ से कनेक्ट होगा, ऐड डिवाइस करेंगे, उसके बाद आप इसको अलाउ करेंगे, दोबारा अलाउ करेंगे, तो ये यहाँ पे लोडिंग करेगा। ये अभी डिवाइस को सर्च कर रहा है। अभी देखिए ओप्पो की काफ़ी वॉचेज़ आ गई। हमने ये ओप्पो बैंड के नाम से जो है ये इसको कनेक्ट करना है। इसको जब मैंने क्लिक किया तो ये कुछ टाइम लेगा, इसको सर्चिंग कर रहा है डिवाइस को, तो कनेक्ट होने में कुछ ये टाइम लेता है, आपने टेंशन नहीं लेनी। इस पर जो है ना कनेक्शन में इसके टाइम लगता है, क्योंकि मैं इसको सैमसंग के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। और इसकी खूबी यही है कि ये तमाम मोबाइल जो हैं, जो भी हैं, उनके साथ ये कनेक्ट हो जाता है, चाहे वो और सैमसंग हो, ओप्पो हो। अब ये देखें ये हमारे पास इस वक्त आ गया है, इसको हम ऐड कर देते हैं। ऐड करने के बाद ये पेयरिंग है, कनेक्टिंग के लिए जो है वो वॉच की तरफ चला गया और ये पेयर हमने कर दिया इसको। सेम यही कोड आपको वॉच में शो होगा और यहाँ पे जब आप ओके करेंगे तो ये कुछ टाइम लेगा। और ये देखें उसके बाद ये इसकी एग्रीमेंट वगैरह है, एक्सेप्ट कर लें और दोनों को क्लिक करके उसके बाद आपने कंटिन्यू पे आ जाना है। कंटिन्यू, उसके बाद ज्वाइन कर लें एक्सपीरियंस प्रोग्राम। उसके बाद सिंक्रोनाइज़ करें इनकमिंग कॉल के लिए, तमाम जो है फंक्शन इनको अलाउ कर दें। इनकमिंग कॉल है, सिंक्रोनाइज फ़ोन नोटिफिकेशन, ये जितने। उसके बाद ये 2 ऑप्शन हैं नोटिफिकेशन के, ताकि आपकी घड़ी पे इसका नोटिफिकेशन आते रहें। इनको भी आपने ओपन करके अलाउ कर देना है कि आपकी जो मोबाइल पर जो भी एक्टिविटीज़ होगी वो आपको वॉच पे नज़र आएगी। कॉल आप वहाँ से अटेंड कर सकते हैं, पिक्चर आप खींच सकते हैं उस। तो ये देखें ये लोड हो गया, कंटिन्यू सेटअप जो है वो कंप्लीट हमारा हो गया। और यहाँ पे ये हमारा जो वॉच है वो कनेक्ट हो गई है। यहाँ पे इसकी जो है ना वॉच फेसेस जो है वो डाउनलोड हो रहे हैं, ऊपर आप देख लें कनेक्टेड हो गया, 67% जो है वो चार्ज है। यहाँ पे जो जो फंक्शन आप जो है इसको अलाउ करेंगे, जो जो नोटिफिकेशन आप अलाउ करेंगे वो सब आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे नज़र आएगा।
जो आप इसको अलाउ करेंगे वही कुछ ये आपको आएगा। उसके बाद ये इसकी जो है वो फंक्शंस हैं मज़ीद सेटिंग में, हेल्थ एंड वर्कआउट के क्या क्या इसमें है, एक्सेस प्रोग्राम वगैरह। और यहाँ पे आप इसको जो है ये परमिशन है, अनपेयर कर सकते हैं, ब्रांड के बारे में पता करें कौन सा ब्रांड है, डिवाइस सीरीज़ नंबर सब यहाँ पे आपको शो करेगा जो वॉच आपके पास है। यहीं से आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं। अपडेट के लिए मैंने एक और वीडियो बनाई है, वो आप वॉच कर लें। ये यहाँ से देखें, ये ऑटो डाउनलोड सॉफ्टवेयर है, इसको जब आप ऑन करेंगे तो ये आपकी वॉच अपडेट भी हो जाएगी। तो ये फेस घड़ी के जो डिस्प्ले है वो डाउनलोड हो रहे हैं। जी, अब ये हमारे जो वॉच की एक्टिविटीज़ है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये वहाँ पे अभी कनेक्ट है। यहाँ पे देखिए हम जो फंक्शन हार्ट बीट ये चेक करने हैं, तो ये हार्ट बीट जब मैं इसको क्लिक करूँगा यहाँ से हार्ट बीट चेक होगा, यहाँ पे भी रिज़ल्ट देगा और मोबाइल पे भी देगा और वहाँ पे ये सेव हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं। ये बिल्कुल 88 जो है उसका रिज़ल्ट आ गया। इस टाइम ये बिल्कुल वर्किंग कर रहा है 86, 87। तो अब थोड़ी देर में ये रिज़ल्ट देगा। सेम ये रिज़ल्ट आपको जो है आपके मोबाइल पे भी नज़र आएगा। यहीं से आप इसकी कोई भी कॉल आ जाए, कॉल भी अटेंड कर सकते हैं। यहाँ से अगर आपने पिक्चर खींचना है, मोबाइल कहीं रख के पिक्चर भी खींच कर सकते हैं। तो ये इस टाइम इसका जो है वो रिज़ल्ट फाइनल आ गया 90 का। उसके बाद इसमें मज़ीद जो है वो फंक्शन है हार्ट बीट के बाद SpO2, इसको भी हम चेक कर लेते हैं। ये भी अभी देखें वर्क हो रहा है SpO2। ये सेम जो भी एक्टिविटीज़ आप करेंगे, अभी आपकी कलाई पे वॉच है, आप जितने स्टेप जो है वो रनिंग करेंगे, पैदल वॉक करेंगे, वो भी आपको जो है ना वो सारी काउंट करेगा। आप यहाँ से इसमें गाने भी चला सकते हैं, तस्वीर खींच सकते हैं, मौसम का हाल यहीं पे आपको घड़ी के ऊपर नज़र आएगा। तो इसमें काफ़ी फंक्शन है, तो इसको आप कनेक्ट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें, और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको इस चैनल पे आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियो की अपडेट मिल सके।